फ्रेंड्स, वेलकम टू अल्पनाज किचन। आज हम बताने वाले हैं आपको कि आप किचन से कैसे औषधियाँ निकाल सकते हैं और अपने सर्दी ज़ुकाम को कैसे दूर भगा सकते हैं। जी हाँ, उससे पहले आप हमारे चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमेशा हमारे नोटिफिकेशंस आते रहें। तो आज हम बताने वाले हैं कि सर्दी ज़ुकाम कैसे हम भगा सकते हैं घरेलू नुस्खों से। तो जैसे कि हमें लेना होगा 5 से 10 ग्राम गुड़ और 5 से 10 ग्राम अदरक। इसको एक साथ मिलाकर खाना होगा हमें, तो हमारा ज़ुकाम दूर हो जाएगा। इसके अलावा आप आधे कटोरी दूध में 2 से 10 ग्राम काली मिर्च और 1 से 5 ग्राम हल्दी पाउडर मिलाकर उबालें और फिर उस दूध को आप पी लीजिए। आपका जितना भी सर्दी ज़ुकाम होगा वो दूर हो जाएगा। थैंक यू। वीडियो अच्छा लगा